ओके बच्चों, तो आज हम लोग पानी की आवाज़ सुनेंगे, ठीक है। दिस आर साउंड्स ऑफ वाटर, ओके। इसको कहते हैं गशिंग साउंड। गश करके पानी बाहर आ रहा है, गशिंग साउंड। तो जब किसी पाइप से या होल से पानी बाहर आता है तो गशिंग साउंड होता है। मैंने कहा था छपाक छपाक करते हैं, ये है छपाक छपाक वाली आवाज़। कैन यू हियर दिस? इससे कहते हैं छपाक छपाक। तो इंग्लिश में होता है स्प्लैश। दिस इज स्प्लैशिंग नॉइज। स्प्लिश स्प्लैश, स्प्लिश स्प्लैश। आपने पढ़ा गशिंग और स्प्लैश। नेक्स्ट साउंड है जब कभी पानी लीक करता है, एक एक बूंद। तो जो टप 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 आवाज़ होती है ना बेटा, इसको कहते हैं प्लिप प्लॉप, प्लिप प्लॉप, प्लिप प्लॉप। ये जो एक एक बूंद निकल रही है छोटी छोटी, ये होती है प्लिप प्लॉप। अब जब बारिश आती है, रेन आती है, तो बूंदाबांदी होती है। देखो पानी प्लिप प्लॉप कर रहा है। अब रेन वाटर करते हैं। आई टप टप करके बहुत सारी आवाज़ें आई। इसको कहते हैं पिटर पैट, पिटर पैट, पिटर पैट, ओके।